तो मैंने सोचा नहीं था कि हमारे बाइक में पटाखे का सिस्टम करवाने के बाद हमारी बाइक कितने खतरनाक पटाखे मारेगी। तो हे गाइस, जय श्री राम आप सभी को। तो जैसा कि मैंने आपसे पिछले व्लॉग में पूछा था क्या मुझे अपनी बाइक में पटाखे लगवाने चाहिए या फिर नहीं, तो मेरे काफी भाई के कमेंट यही आया कि भाई लगवा लो। तो आज फाइनली हमारे साइलेंसर में पटाखे का सिस्टम लग ही जाएगा। और फिर मैं और मेरा छोटा भाई अपनी बाइक को उठाकर आ जाते लक्की भाई के पास। तो यहाँ पर आते लक्की भाई हमारी बाइक में सारा सामान निकालकर साइड में रख देते हैं और साथ ही साथ हमारी बाइक में साइलेंसर निकालकर उसमें ले आते हैं स्पार्क प्लग वेल्ड करवाकर और फिर साइलेंसर में स्पार्क प्लग वेल्ड करवाकर इसे लगा देते हैं हमारी बाइक में। तो साइलेंसर का काम होने के बाद काम रह जाता है सिर्फ वायरिंग और रिले का, और फटाफट भाई इसमें रिले लगाकर इसकी वायरिंग स्टार्ट कर देते हैं। और अगर आप सब ये जानना चाहते हो कि मैंने अपनी बाइक में ये सब काम कहाँ से करवाया और कितने रुपए में करवाया, तो उसके लिए आपको फुल डिटेल वीडियो देखनी पड़ेगी जो कि मैंने अपने यूट्यूब अकाउंट पर डाल रखी है। तो जल्दी से जाओ वीडियो देखो और भाई से संपर्क करो। तो हमारी बाइक का वायरिंग का काम खत्म होने के बाद भाई ने जो हमारी बाइक में सामान निकाला था उसको वापसी लगा देते हैं और पटाखे लगने के बाद अब देखो हमारी बाइक की फाइनल लुक। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए जय श्री राम।